नमस्कार सभी भैया को जखराना गोट फार्म हाउस में आपका स्वागत है। और आज हम आपके लिए स्पेशल देखो ईद के बच्चे हैं उनकी वीडियो लेके आए। और आज है 7 मई और ईद है हमारी 27 मई की। जो भाई अगर पहले कॉल करेगा, पहले बात करेगा, उसी को भी बच्चे मिलेंगे। और भाव ताव जो भी रहेगा वो फ़ोन पे होगा। और ये देखो टॉप से टॉप बच्चे देखो, ये स्पेशल ईद के लिए तैयार किए गए हैं। और ये बच्चा देखो समथिंग 1 क्विंटल से ऊपर के वजन का है। देखो कोई बच्चा हल्का नहीं है, टॉप से टॉप बच्चे हैं। देखो ये बच्चे देखो समथिंग 70-75 kg के वेट के बच्चे हैं। देखो टॉप से कलर देखो एक बार कितने ज़बरदस्त। देखो जिस भाई को अगर बच्चे चाहिए ईद के लिए स्पेशल, तो दिए हुए नंबर पे कांटेक्ट करके हमसे बात कर सकते हैं। और जो भी बात करनी हो हमसे बातचीत करके, और भाव ताव जो भी करना है वो हमसे कर सकते हैं। देखो टॉप से टॉप बच्चे देखो, स्पेशल बच्चे हैं, स्पेशल ईद के लिए तैयार किए गए हैं। और ये जखराना गांव में ही हैं। समथिंग ये 13 बच्चे हैं। देखो कलर देखो एक बार ज़बरदस्त, टॉप से टॉप, एक से एक बच्चा है, एक से एक। देखो बॉडी वेट देखो हाइट देखो एक बार इन बच्चों की, देखो ज़बरदस्त। तो जिस भाई को अगर चाहिए ईद के बच्चे, तो दिए हुए नंबर पे कांटेक्ट करके और मेरे से बात कर सकते हैं और बच्चे ले सकते हैं।